हेलो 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 एवरीवन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज सकाळे मो बापा आनी मटन तो मु बाहरी गली मटन तरकारी करने मो माँ को कहली तुम्हें आज करनी मु करी कहीं ना मत मटन बहुत भल लगे। तो चलतु मटन स्टार्ट करवा। मुझे मसला गोलैबी मसला टे लंका गुंड पकईदेली लंका गुंड पूरा भल भाव में पकईदेली टे टेस्ट लगे बोली। तापर मुझे हलदी गुंड पकईदेली हलदी गुंड पकई सारा मुझे तेल पकईदेली तेल तो सोरष तेल एड कर चाहिए तो आप देपारे भल भाव मिक्स करदेली मिक्स कर सारापर मिक्स चलची मिक्स मिक्स एंड मिक्स कर सारापर कौन करी ना तापर मो बापा कहले आज मो झील रांधुची माने मटन टा बहुत टेस्टी लगे। तो मो बापा को कहले हाँ निहाती मो बहुत टेस्टी मटन बनाए मत बहुत भल लगे मटन तरकारी। एबे गोटे आलू नेली भल भाव में आलू को मुझे पील करदेवी पील कर सारापर तो चलतु ये आलू को भल से काटिदेवी देखु 4 पीस रे काटी देइछि। तो ये मुझे कौन करी ना आलू को गोटे भल भाव में धोई आनी सारापर मु आलू को रखिदेली पियाज को टिके काटी दउची कहीं ना मत पियाज भी एड करवार अच्छी। तो पियाज को भल भाव में चलतु काटिदेली एबे पियाज भी रेडी नाउ फॉर द डिश फॉर मटन करी मयूरभंज स्टाइल मटन करी। तो मुझे आलू को छाड़ देइछि आलू टिके भल भाव में भाजी नवा आलू को भल भाव में भाज सारापर देखु हो जाइए। मुझे पियाज को काट दूसरी भलसे अधा जो बाकी थी पियाज को काटदेली काट सारापर मुझे कड़ाई जो तेल अच्छे से पियाज को देदेली पियाज को दे सारापर भल भाव में टिके छाड़ीदवा रेड कलर हाँपाई मीडियम फ्लेम रे देखु मु तेजपत्र भी दे देइछि तेजपत्र एड कले भल स्मेल हुए जानी आपण मैंने भी मटन किसी भी तरकारी करने आगे मसला तरकारी मैं मसला ऐड करदेली देखिए प्याज रसुण पेस्ट अपन चाहिए लुण देदेली लुण दे सारापर हल्दी लंका गुंड जीरा गुंड तेल टिके देदेली देखिपे आउ गोटे मु स्पेशल मसला रखी भी मुझे ऐड करी लास्ट देखिए हल्दी गुंड टिके आउ टिके ऐड कली मु स्पेशल मसला भी रखी मुझे ऐड करी देखिपे भल भाव टिके कषि सारापर आमे ताको ऐड करिवा देखि पारथिबे रेड कलर हे आसिलानी मु मसला ऐड कर देइछि। एबे आमे मटन टाको पके देबा मटन टाको पके के भल भाव रे टिके मिक्स करिकि ताको लो फ्लेम करिकि आमे टिके ताको छाड़ दबा किछि समय एटलीस्ट मिनिमम घंटे आधा घंटे ऊपर को। तो देखि पारथिबे बसे देइछि। एबे चलंतु पखाळ सहित मटन